अस्सलाम वालेकुम भाई। 41% वालों टोपीस पहन रखी है जो ने यान मोटरसाइकिल उठाई है इक्का कहीं से अपना होटल के सामने ही सू। कोई या चोर की पहचान करके बता दे या कमेंट में बता दो, नंबर डाल दो, 10,000 रुपये पकड़ लियो नुकनी अपने इनाम। अपर ये चोर बता दो चोर कौन है कहाँ को। यान मोटरसाइकिल उठाई है हमारी।